DJI Osmo Action 4 का माइक टेस्ट। ये देखिएगा H2R जाते हुए, सुपर बाइक है। हायाबुसा जाते हुए, ZX10R, CBR ड्यूल स्टूडियो माइक है, वो मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और भाई देखिएगा मैं 100+ पे बाइक चला रहा हूँ। हेलो एवरीवन, वेलकम वंस अगेन। दिस इज राइडर माडी फ्रॉम मुरादाबाद। वेलकम टू द अनदर वीडियो। और आज का जो वीडियो होने वाला है वो होने वाला है अपना मॉर्निंग राइड। और मॉर्निंग राइड में हम अपना आज क्या चेक करने वाले हैं, अपना DJI Osmo Action 4 का माइक का टेस्ट। और देखिए ये मैं इस टाइम जो शूट कर रहा हूँ वो DJI अपने Osmo Action 4 से ही कर रहा हूँ। और आप वॉइस बताइए कि कैसा यहाँ पर वॉइस मेरे को आपको देखने को मिल रहा है, क्या आपको यहाँ पर विंड ब्लास्ट आ रहा है। तो आज हम आपको व्लॉग में दिखाने वाले हैं कि हमारा DJI Osmo Action 4 कैमरा आज हम अपनी फ़र्स्ट मॉर्निंग राइड पर लेकर आए हैं। देखिएगा एंगल वगैरह सब मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये आ रहा है। और एक्सपीरियंस करवाएंगे कि क्या इसका एक्सपीरियंस होने वाला है। एक अपने राइडर भाई ये खड़े हैं, द कोहली राइडर। तो आज हम अपने ब्लॉग में करने वाले हैं अपने DJI Osmo Action 4 का माइक टेस्ट। और देखिए अपने सारे राइडर्स यहाँ पर धीरे धीरे आते हुए, ये देखिएगा एक सुपर बाइक ये जाते हुए, एक अपनी हायाबुसा वो जाते हुए, ये देखिए गाइस ये अपने विशाल भाई। कैसे हो कैसे हो कैसे हो। और पता नहीं बाकी राइडर्स कहाँ पर हैं। तो अब यहाँ पर बाकी जो भी अपने राइडर्स आ रहे हैं उनका वेट करेंगे और निकलेंगे। देखा भी आपने दो सुपर बाइक हमारे से निकली, एक अपनी CBR थी और दूसरी अपनी हायाबुसा। तो यहाँ से निकलेंगे और फिर आपको व्यू करवाएंगे और आज आपको दिखाएंगे कि हमारा माइक टेस्ट कैसे होने वाला है, क्या हमारा DJI Osmo Action 4 जो अपना टॉप स्पीड पर कैसा परफॉर्म करता है। तो आज आपको हम दिखाने वाले हैं। तो देरी ना करते हुए अपने राइडर का वेट करते हैं, फिर यहाँ से ब्लॉग को करते हैं स्टार्ट। तो गाइस देखिएगा हमारे राइडर यहाँ पर सचिन भाई आ चुके हैं। ये थोड़ा लेट हो गए थे और अब यहाँ से निकलेंगे। और आज जो राइड होने वाली है वो आपको मैंने बता ही दिया किस टॉपिक पे हमारी राइड होने वाली है। तो आज भाई देरी ना करते हुए राइड को स्टार्ट करते हैं और आज आपको दिखाते हैं अपने DJI Osmo Action 4 का वॉइस क्वालिटी। और मैं बताता हूँ इसमें मैंने कौन कौन सा माइक और अडेप्टर यूज़ कर रखा है। मैं जो इस टाइम यूज़ कर रहा हूँ अपने DJI Osmo Action 4 के अंदर जो मैं माइक यूज़ कर रहा हूँ वो अपना सोनी का ड्यूल स्टूडियो माइक है, वो मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। तो आप वहाँ से जाके चेकआउट कर सकते हैं। और ये डिस्प्ले पे मैं दिखाई रहा हूँ आपको, आप देखिएगा। और मैं इसके साथ में एक बोया का कनेक्टर यूज़ कर रहा हूँ। और मैं काफ़ी दिन से ये प्रॉब्लम फेस कर रहा था क्योंकि हम अपना iPhone 15 से मोटो ब्लॉगिंग करते थे। लेकिन ऐसा होता है जब आप मोटो ब्लॉगिंग करते हैं तो एक टाइम में आपको खुद अंदाज़ा हो जाएगा कि आपको अब अपग्रेड कर लेना चाहिए। तो उसी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए फिर मैंने अभी अपनी DVD की सेल आई थी, यानी कि बिग बिलियन डेज़ जो आते हैं, तो उसमें काफ़ी अच्छा डिस्काउंट चल रहा था DJI Osmo Action 4 के कैमरा पे। तो मैंने सोचा कि मैंने इससे बेस्ट ऑप्शन कोई और नहीं हो सकता। तो फिर मैंने वहाँ से उसको परचेज़ करा और फिर मैंने इसको यूज़ करा। तो आप खुद देखिएगा, अंदाज़ा लगाइएगा कि कैसा इसका एंगल काम कर रहा है। और एक बार मैं भी चेक कर लेता हूँ। वही सचिन अपने चलते हुए, तो मैंने वहाँ से परचेज़ करा। और वीडियो क्वालिटी में आप बताइए कमेंट सेक्शन में कैसी आ रही है। और फिर इसके साथ में सोनी का माइक मैंने परचेज़ करा। और मुझे ना अपने ब्लॉग के अंदर बिल्कुल भी विंड ब्लास्ट नहीं चाहिए था। तो मुझे यहाँ पर मैंने अभी 1-2 शूट करा था, एक छोटा सा ब्लॉग बनाया था 15 से 16 मिनट का। तो उसमें मैंने अपना इसको चेक करा था, तो उस टाइम वॉइस क्वालिटी काफ़ी अच्छी आ रही थी। और फिर मैंने आज इसको सोचा कि एक छोटा सा ब्लॉग अपडेट कर दिया जाए जिसमें हमारी मॉर्निंग संडे राइड भी हो जाएगी और उसके साथ साथ में हमारा एक छोटा ब्लॉग भी अपडेट हो जाएगा DJI Osmo Action 4 के वॉइस क्वालिटी का। तो आप खुद देख के बताइए कैसा नॉइस आपको यहाँ पर आ रहा है या नहीं आ रहा है। और DJI का कैमरा मेरा परचेज़ करने का यही रीज़न था। अभी क्या है, GoPro में थोड़े कम फीचर हमें देखने को मिलता है। GoPro आज भी वही सेम प्रोसेसर यूज़ कर रहा है, कोई नया प्रोसेसर यूज़ नहीं कर रहा है। और DJI Osmo Action 4 के अंदर मेरे को इसमें ज़्यादा एक्सेसरीज़ परचेज़ नहीं करनी पड़ी। एक नॉर्मल क्या है, मुझे अच्छी क्वालिटी चाहिए थी तो मैंने सोनी का माइक परचेज़ करा, एक बोया का कनेक्टर परचेज़ करा। डिस्प्ले पे आप देख रहे होंगे दोनों चीज़ें ये।
और उसके साथ साथ में एक मैंने एक्सट्रीम 128 GB का SD कार्ड परचेज़ करा। DJI Osmo Action 4 के अंदर जो मुझे एक माइनस पॉइंट ये लगा कि इसमें आपको कोई सी भी किसी भी टाइप का स्टोरेज देखने को नहीं मिलता है। आपको अगर आप कहीं जा रहे हैं और ब्लॉग शूट कर रहे हैं तो आपको इसके अंदर या अपने पास एक परमानेंट एक 128 GB या जितने भी GB का आप SD कार्ड है वो आप रख सकते हैं और आपको रखना ही पड़ेगा। तो आज हम जा रहे हैं राजा जी ढाबे पे, सारे राइडर्स हमारे जा रहे हैं कंप्लीट। और भाई देखिएगा मैं 100+ पे बाइक चला रहा हूँ, आप देख के बताइए कि विंड आ रहा है या नहीं आ रहा है, आप खुद देख के बताइएगा। अगर आप बिगनर्स हैं तो मेरा मानना यही है कि बिगनर्स को, जैसे मैंने काफ़ी एक्सपेंस कर दिया था काफ़ी चीज़ों के पीछे, तो आप चाहें तो मैं आपके लिए इन्फॉर्मेशन आपको तक शेयर कर सकूं कि आप ज़्यादा एक्सपेंसिव ना करें, क्योंकि बिगनर्स क्या होता है जल्दबाजी में डिसीजन ले लेते हैं, तो यहाँ पर आपका पैसा वेस्ट ना हो, इसी वजह से मैं आपको ये बता रहा हूँ। अगर आप GoPro में जाते हैं तो बहुत सारी एक्सेसरीज़ आपको परचेज़ करनी पड़ेंगी और जो कि काफ़ी कॉस्टली होती हैं। तो ये रहा 0 पॉइंट। अब यहाँ से चलते हैं आज राजा जी के ढाबे की तरफ। और जैसा आप सभी के प्यार और सपोर्ट की वजह से हमने जैसे ही अपने कैमरे में अपग्रेड करा था उसी तरीके से हमारे राइडिंग गियर्स आ गए हैं। वो किसी और जगह पर रखे हुए हैं, यानी कि मैंने अपने पिन कोड से अलग, अपनी सिटी से अलग मंगाए थे, तो वहाँ पर हमारे राइडिंग गियर जो हैं वो रखे हुए हैं, तो इस वजह से मैं पहन नहीं पाया। और आप सबके सपोर्ट से हमने अपग्रेड कर लिया और हमारे ग्रुप के अंदर आपने देखा होगा सभी अपने, जैसा भी मैं दिखा देता हूँ, देखिए द विशाल राइडर राइडिंग जैकेट इन्होंने ले ली है आगे चलते हुए। और ये अपने द कोहली भाई, सबकी राइडिंग जैकेट आ चुकी हैं और सब पहन रहे हैं, और हमारी भी राइडिंग जैकेट जो है वो आ गई है। हम नेक्स्ट वीडियो में आपको जल्दी ही अपनी राइडिंग जैकेट वगैरह में देखने को मिलेंगे। तो ये आप सबके सपोर्ट से ही हो पाया है। और लॉन्ग राइड की पूरी प्रिपरेशन हमारी कंप्लीट होने वाली है और जल्दी ही हम आपको एक लॉन्ग राइड में देखेंगे। 2 से 3 दिन की हमारी लगभग 1000+ किलोमीटर की राइड होने वाली है। अब आपको डेली हमेशा आपको राइड हमारे ग्रुप में देखने को मिलती रहेंगी, हर मंथ न्यू राइड, हर मंथ न्यू राइड, जैसा हमने आपसे प्रॉमिस करा था। और बाकी ये देखिएगा मैं 100 की स्पीड पर बाइक को चला रहा हूँ। आप अंदाज़ा लगा के बताइए क्या आपको यहाँ पर विंड देखने को मिल रहा है या नहीं मिल रहा है। बाकी देखिएगा 100+ हूँ मैं, आप देख के बताइए क्या विंड आ रहा है या नहीं आ रहा है। ये देखिएगा 120 की स्पीड पर। और इस टाइम सबसे आगे हम हैं। चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए ताकि हमें आपके एक सब्सक्राइब से बहुत अच्छा मोटिवेशन मिलता है, तो हम आपके लिए लेटेस्ट अपडेट लाते रहेंगे। हमारा 4 लोगों का ग्रुप है और जिसके अंदर हम 4 लोगों ही चलते हैं, 4 राइडर्स ही चलते हैं, 4 राइडर्स हैं हम, ज़्यादा हमारा कोई बड़ा ग्रुप नहीं है। और सब एक दूसरे की बात मानते हैं, सब एक दूसरे को फॉलो करते हैं, ऐसा नहीं है। अगर मैंने किसी से कोई बात कर दी, सचिन से या विशाल से, तो वो मेरी बात को नहीं टालेंगे, जैसे वो मुझसे कहते हैं तो मैं उनकी बात को नहीं टालता हूँ। तो आप अगर राइड अपना एक कम्युनिटी स्टार्ट कर रहे हो, एक ग्रुप स्टार्ट कर रहे हो, तो सबसे ज़्यादा मेन जो टॉपिक होता है वो यही होता है। बाकी NS जाते हुए ये देखो ये मज़े लेते हुए सचिन राइडर, बाइक 100+ मैं स्पीड पर चला रहा हूँ, तो आप देख के खुद अंदाज़ा बताइएगा कि क्या विंड ब्लास्ट आपको यहाँ पर देखने मिल रहा है या नहीं मिल रहा है। तो गाइस देखिएगा राजा जी ढाबा जो है वो सामने आ चुका है और चलते हैं ढाबे पे और थोड़ा बहुत शूट करेंगे, फिर निकलेंगे यहाँ से। ये देखिएगा H2R जाते हुए, कावासाकी H2R सुपर बाइक है। हायाबुसा जाते हुए, ZX10R, CBR, ये देखिएगा सारी बाइकें जाते हुए। तो गाइस देखा आपने, ये है राजा जी ढाबा और यहाँ पर आए थे, चाय वाय पियेंगे और फिर निकलेंगे। और देखिएगा सनसेट कितना बढ़िया हो रहा है, अभी थोड़ा अच्छा लग रहा है, पहले गर्मी में खड़ा भी नहीं हो जाता था। अब ये देखिएगा हमारे राइडर्स सारे यहाँ पर आ चुके हैं, बाकी आपने देखा ही था। अब यहाँ से निकलेंगे फिर अपडेट देते हैं आपको। तो गाइज़ यहाँ पर आए थे और मैं आपको दिखा देता हूँ, ढाबा जो था वो क्लोज़ निकला और यहाँ पर हम गए, हमने देखा तो ढाबा क्लोज़ था और हम अंदर नहीं जा पाए। तो अब यहाँ से हम निकलते हैं
और आपको जो भी हमने अपना वीडियो दिखाया तो इसमें खुद देखिएगा आप, और आप खुद बताइएगा कि कैसा आपको यहाँ पर ऑडियो देखने को मिल रहा है हमारे DJI Osmo Action 4K, जो कि हमारा सोनी का माइक और बोया का कनेक्टर इसमें लगा हुआ है। बाकी अब यहाँ से निकलते हैं, और निकलने के बाद में इसी तरीके से आपको लेटेस्ट सेलिब्रिटीज मिलता रहेगा हमारे चैनल पे। और आई होप हमने आपके सारे डाउट इस वीडियो में क्लियर कर दिए होंगे। और अभी भी आपका कोई भी डाउट अगर रह गया हो DJI Osmo Action 4 कैमरा या माइक अडेप्टर या कनेक्टर या माइक से रिलेटिव कोई सा भी इशू अगर आपका हो तो हमारे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और इसी तरीके से लेटेस्ट पाने के लिए हमें चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, और अगर न्यू आए हैं तो प्लीज़ सभी से रिक्वेस्ट है हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो इसी तरीके के लेटेस्ट हम अपडेट आपके लिए लाते रहेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।